ইলাহ আল্লাহ তাআলার শুকর আমরা এখন চলে আসছি এই রাসুলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু জন্মস্থান পবিত্র বাড়ি এই রাসুলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু জন্মস্থান এই জায়গাতে চলে আসছি আমরা আমাদের সামনে এখন যে দোতলা বিল্ডিংটা দেখা যাচ্ছে জি আর ও বিতলাগা আছে মাকতাবাতুল মাকতাবাতুল কাররামা এই বিল্ডিংটার মধ্যে রাসুলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু জন্ম হয়েছে হ্যাঁ রাসুলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম কে پیدائش এই ঘরে হ্যাঁ যখন یہاں সে پیدائش ہوا তো तब उसी हालत में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भाई बात नहीं करें उधर करो लो बोलो अलैहि वसल्लम जब यहाँ पैदा हुआ जब उनके दादा अपने में गोद में उठाया ऐसे गोद में उठाया और लेके सीधा काबा के सामने चला गया गए काबा के सामने जाकर चारों तरफ से उसी हालत में उधर जितना आदमी था ना सब देख के समझ गए कि नबी हाजिर ऐसा एक बच्चा है जो इस नबी इस मत का नबी होगा कारण ऐसा आम बच्चा ऐसा नहीं पैदा होगा ऐसा सफ़ेद ऐसे हसीन ऐसे जमील बच्चा नहीं पैदा हो ये रास्ता पैदाश की बात और पैदाश के वक्त बहुत सारा वाक़ हुआ कि पारस से अब चौदह एक हज़ार साल तक तो जो बारे में एक आग जलता था वो तो आरफ़ान तो से फ़ौरन बंद हो और उसके जो बादशाह का घर था वहाँ से चौदह ईद गिर गया चौदह ये तारीख की किताब है ये क्या है ये ये ऐसा दलील है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने के बाद जितना बड़ा ताकत वाला हो क़वत वाला हो बादशाह हो वो उसका हुकूमत क्या हो जाएगा गिर जाएगा गिर जाएगा मतलब जा अल हक था बादल था जब दुनिया में सच आ गया तो बादल क्या हो जाएगा निकल जाएगा जाएगा बर्बाद हो समझो आ गया ये इशारा था <laughs> तो ये पैदाइश की बात है